गाइस अभी हम अपना बाइक की सर्विसिंग कराने के लिए आए हैं। तो ये अभी बसंती मोड़ में है और ये भैया बाइक की सर्विसिंग करते हैं काफ़ी अच्छा। मेरे पापा यहीं पे कराते हैं हमेशा। तो ये देखिए भैया जी कर रहे हैं। तो अभी तक मैंने एक बार भी बाइक की सर्विसिंग नहीं कराया है। तो गाड़ी का कंडीशन बहुत ख़राब है भैया जी ना भैया। हाँ, तो गाड़ी की कंडीशन बहुत ख़राब है। तो पापा मेरे यहीं पर हमेशा कराते हैं। तो उन्होंने मुझे सजेस्ट किया है कि यहीं पर आके सर्विसिंग कराइए, आपको अच्छा सर्विसिंग मिलेगा कम से कम रेट में। तो आप लोग को भी अगर बाइक की सर्विसिंग कराना होगा तो आइए बसंती मोड़ में। तो भैया का नाम जान लेते हैं। क्या भैया आपका नाम क्या हुआ? राजेश नाम, राजेश मातो इनका नाम है भैया जी का। और आपको दिखाते हैं कैसे कैसे सर्विसिंग होता है ताकि आप लोग को संतुष्ट हो जाए और आप लोग भी यहाँ जरूर से जरूर आइए। ट्यूबलेस है, बढ़िया साइकिल है ना। तो धीरे धीरे और पार्ट्स भी खुलते जा रहे हैं और यहाँ कुछ हो रहा है। सॉकर का चेकिंग किया जा रहा है। सॉकर कैसा लग रहा है? सॉकर भी खराब है। हाँ, ऑयल डाल भी नहीं किए। ऑयल, अच्छा। सो गाइज यहाँ सॉकर ऑयल चेंज करना पड़ेगा। तो ये है सॉकर ऑयल। तो ये MRP यहाँ 73 है। तो ये इनका बोल रहे हैं 60 दूना 200 120 रुपये लगेगा। तो देखिए इसमें क्या क्या ज़रूरत पड़ती है अभी और कितना का बिल बनता है वो आपको हम फाइनली बताएंगे। तो अभी इस हैंडल का यहाँ पर कुछ चेंज होगा, रेसर चेंज होगा। तो उसका 240 रुपया। और स्प्रे जो आपका सॉकर ऑयल है जो आपको मैंने बताया यहाँ पर, तो ये आपका 60 दूना 120 रुपया। तो देखते हैं और क्या क्या चेंज होता है। कितना देर लग जाते? 1 घंटा। गंदा यहाँ धुआ रहा है, साफ हो रहा है। केरोसिन से साफ करते रहे ना सब। ज्यादा काम रहा। तो ये सुबह 7:30 बजे खुलता है गैरेज। खाई दवा। तो ये हैंडल कैसे चेंज हो रहा है यहाँ पर। क्या हुआ?
बात करेगा उतना थोड़ा सा निकाल रहे तो हार्ड हो जाएगा। एगो हार्ड था ज़्यादा। तो यहाँ पर सॉकर का चेकिंग हो रहा है कि सॉकर बढ़िया से काम कर रहा है कि नहीं। तो ये भैया चेक कर रहे हैं अभी। तो थोड़ा सा और इसमें तेल जाएगा। तो ये हैंडल लग गया है यहाँ पर। कहते पैसा ले लो काको 1000 ले लो। रांची में बाइक वालों चार्ज कहते जाने ना जाने किधर है वहाँ जाके काम करो। आप यदि जॉब लगा लो। आप स्टेशन परोटा लेके जाते रहो यहीं से पोलोक साफ करा 50 टका मांगो लो। यदि चेन टाइट करो नहीं। अरे भाई तो कितने दूर नहीं रे। हाँ चेन पूरी खत्म होगा। अप एंड डाउन कर रहा। अब कम है उतारो एक्शन से उतारो दे इसमें। हेलो हाँ बस 10-15 मिनट में जा रहे हैं। 10-15 मिनट में जा रहे हैं। हाँ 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 पानी देके देखी ना पानी देके देखी ना निकलो ना हवा उठे। बोला चलेगा वहाँ पर भी बड़ा बड़ा नहीं छोटा वाला ये हमको सब बड़ा है। अपने उड़ा मेरा
बना रहा है जो है वो नहीं करने दे रहा आपको। बोलना तो हो जाएगा। बुलबुक बना रहा है माता जी, ध्यान रहे लेला बना दे रहा आपको। मर जाना बहुत सारा ये बहुत आती है। तो फाइनली सर्विसिंग ओवर हो गया और अभी जो यहाँ के मैकेनिक है वो चेक करने गए हैं कि गाड़ी का क्या कंडीशन है, क्या कुछ कमी है, तो सारा कुछ देखने गए हैं और आपको दिखाते हैं। थोड़ी देर में गाड़ी आती है। हॉर्न नहीं बज रहा इसका। हॉर्न नहीं बज रहा है। सो ये रहा बाइक जो सर्विसिंग ओवर हो गया है और देखते हैं क्या क्या इसमें सब कुछ ठीक है। तो लास्ट टच, फाइनल टच दिया जा रहा है। बैंकर द्वारा गाड़ी आएगा सर्विसिंग करने। तो ये फाइनल फिर टेस्टिंग हो रहा है कि और ये हमारी गाड़ी आ गई। सो अब जानते हैं क्या टोटल कॉस्ट आया है। सो फाइनली जो आपका गाड़ी का रिपेयर है वो हो चुका है और लगभग 400 के आसपास मैकेनिक का ना। नहीं तो उसका सामान भी लगा है। 250 रुपये सर्विसिंग है ये। 250 रुपये सर्विसिंग मतलब सर्विस सेंटर में आप जाइएगा तो ज़्यादा लग जाएगा, 600-700 रुपये वहाँ बोलता है। तो यहाँ पर मतलब उससे आपको कम ही लगेगा, है ना भैया। तो आप लोग आइए ज़रूर। और क्या नाम आपका? राजेश। तो आपका राजेश है और मैं दिखाता हूँ यहाँ बसंतीपुर का जहाँ पर जो हटिया लगता है, ये देखिए। तो ये हटिया के सामने ही मतलब रोड पे ही इनका दुकान है, शोरूम है, शोरूम बोल रहे हैं ना, तो गैरेज है। तो आप लोग आके यहाँ सर्विसिंग करवाइए और भैया को एक मौका दीजिए, आप लोगों को अच्छा लगेगा। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।